हेलो जी, आज बनेंगी कुरकुरी भिंडी। तो इस भिंडी को धोकर मैंने अच्छी तरह से पोंछ लिया है। फिर मैंने भिंडियों को कुछ इस तरह से काटा है, डायमंड शेप में सारी भिंडियों को काटा है। इसी तरह से मुझे थोड़ा टाइम लगा बट हो गया। इन सब भिंडियों को फिर मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र किया है। उसके बाद इसमें डाला है जी नमक, धनिया डाला है, फिर उसके बाद डाला है जी गरम मसाला, हल्दी, उसके बाद चाट मसाला, फिर उसके बाद डाला है जी मैंने इसमें थोड़ा-सा नींबू, 2 चम्मच बेसन डाला है, फिर लाल मिर्च डालकर, सरसों का तेल डालकर इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स किया है हल्के हाथों से, ताकि सारा मसाला भिंडी पर अच्छी तरह से चिपक जाए। फिर जी कढ़ाई में तेल गरम करके मैंने इन भिंडियों को क्रिस्पी होने तक पकाया है। बहुत ही अच्छा कलर, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कुरकुरी भिंडी तैयार हैं।